तेल बहुत लाभकारी है खांसी के लिए। आप कहेंगे भला तेल और खांसी, वास्तव में आपके घर में तेल है तो आप थोड़ा तेल ले लीजिए। सिर्फ 2 ग्राम तेल के अंदर 2-3 पत्ते डाल दी तुलसी, और आप थोड़ी सी मात्रा में अदरक भी आप डाल सकते हैं। इसको मिला करके आप काढ़ा बना करके पिए। यह काढ़ा आपके सब तरह की खांसी के लिए, चाहे वो बलगम वाली है चाहे वह सूखी खांसी है, उसके लिए यह बहुत ही कारगर है। तो यह आपकी खांसी के लिए एक रामबाण है यह तेल। उसमें चाहे तुलसी के पत्ती, थोड़ी सी मात्रा में अदरक भी आप डाल सकते हैं। अदरक, तुलसी और तेल। और चाय बनाइए, आप उसको उबालिए चाय की तरह। आप देखिए उसकी खुशबू, उसका रंग और उसका स्वाद। एक स्वादिष्ट चाय तैयार हो गई आपके लिए, तिल की चाय। वो चाय नहीं है, वो खांसी के लिए एक बहुत ही दिव्य, बहुत गुणकारी औषधि भी है ना चमत्कारी प्रयोग। इतना अच्छा प्रयोग है, आपकी खांसी ठीक हो जाएगी तिल के प्रयोग करने से।